यहाँ क्यों आए हो? मैं बहुत ही ज़्यादा पछता रहा था घर जाने के बाद। मेरी शादी उस मोटी वाली लड़की से करा दो ना। एक बार रिश्ता टूट गया तो कैसे करा देंगे? चंपा तुम चल करके बात कर लो ना प्लीज़। मोटी को कह देना अपना वेट कम कर ले। तुम ही कह दो। देख मोटी, शादी के बाद में अपना वेट एकदम से कम कर लेना। हाँ, मैं भी अपना वेट कम कर लूँगी। और लड़ाई झगड़ा मुझसे मत करना, कह दे रहा हूँ पहले से ही। मैं कभी नहीं करूँगी।